आपके सामने के दांत डेंटल साउंड्स प्रोड्यूस करने वाले टीएच जो कि दिस और दैट में आता है, हम इंग्लिश में कॉमनली यूज़ करते हैं, में वो तभी करेक्टली प्रोनाउंस आप कर पाएंगे जब टिप ऑफ द टंग स्लाइटली एंटीरियर आ पाता है आपके अपर और लोअर फ्रंट टीथ के तब। वेल, आप इंस्टाग्राम पे वीडियोस देख रहे हैं फोनेटिक्स, स्पिरिचुअलिटी, ओरल हेल्थ का। यही चीज़ आप यूट्यूब पे भी जा करके सब्सक्राइब कीजिए। किड्स फोनेटिक्स, राइम्स, ओरल हेल्थ एंड स्पिरिचुअलिटी। कीप स्माइलिंग, कीप लाफिंग, enjoy life and don't worry. Above all, thanks for watching this video.